करो जी सफाई, करो जी सफाई। मेरी कौन सुने आवाज आप बिन साई। सफाई करो जी सफाई। मेरी कौन सुने आवाज आप साई। मेरी कौन सुने आवाज आप बिन साई। हाँ मेरे दोनों कर्मा को दूर करो जी सफाई, करो जी सफाई। मेरी कौन सुने आवाज आप बिन साई। अनंत जन्म के अनंत जन्म के दोष कटेला नहीं, कटेला नहीं। मेरी अर्ज सुनो कर तार शरण में आई। कटेला नहीं। मेरी अर्ज सुनो कर तार शरण में आई। मेरे दोनों कर्मा को दूर करो जी सफाई, करो जी सफाई। मेरी कौन सुने आवाज आप बिन साई। मेरे दोनों कर्मों को दूर करो सफाई, करो जी सफाई। मेरी कौन सुने आवाज आप बिन साई। इस संसार के माय सार नहीं पाई, पाई। मैं देख लिया सब हाल जार पे लाई। संसार के माई सार नहीं पाई, सार नहीं पाई। मैं
मेरे दोनों कर्मा को दूर करो जी सफाई, करो जी सफाई। मेरी कौन सुने आवाज आप बिन साईं। सफाई मेरी कौन सुने आप बिन साईं। मतलब के यार जगत के माई, जगत के माई। ये मात पिता परिवार बहन और भाई। जगत के माई ये माता पिता परिवार बहन और भाई। मेरे दोनों कर्मा को दूर करो जी सफाई। मेरी कौन सुने आवाज आप बिन साईं। मेरी कौन सुने आवाज आप बिन साईं। बिन साईं नहीं आ पड़ी मझधार पियोड़ी जाई। ओ आप बजा भगवान के वटिया साईं। आप बजा भगवान के वटिया साईं। आमिया पड़ी मझधार पियोड़ी जाई, पियोड़ी जाई। आप बता भगवान के वटिया साईं। मेरे दोनों कर्मा को दूर करो जी सफाई। मेरी कौन सुने आवाज आप बिन साईं। सफाई मेरी कौन सुने आवाज आप बिन साईं।
ओम की अर्जी आप सुनो रघुराई, रघुराई कर दी जो जी पहले पार पकड़ कर पाई। रघुराई सुनो रघुराई कर दी जो पहले पार पकड़ कर आई। मेरे दोनों कर्मा को दूर करो जी सफाई।